दोस्तों यहाँ पर कुछ राक्षस इस लड़की को मारने के लिए इसके पीछे पड़े होते हैं और लड़की जैसे तैसे करके यहाँ से भाग जाती है और तभी लड़की देखती है कि कुछ गाड़ियाँ खड़ी होती हैं। तब लड़की इसी के ऊपर चढ़ जाती है और यहाँ से मदद के लिए आदमी को बुलाने लगती है। तभी लड़की कॉल करके स्पाइडरमैन को यहाँ बुलाती है। तभी स्पाइडरमैन अपना गाड़ी लेकर यहाँ पर आ जाता है। क्या स्पाइडरमैन सभी राक्षसों को मारकर लड़की को बचा पाएगा या नहीं, उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। आखिरकार स्पाइडरमैन सभी राक्षसों को मार देता है और लड़की को बचा लेता है।